अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एक नया डिज़ाइन और एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। ये डिज़ाइन हमने 2 रंगों में बनाया है और इसके अंदर हमने मोतियों का भी इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो मोतियों के बगैर भी बना सकती हैं। एक और रंग में चलें हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये डिज़ाइन हमने कैसे बनाया है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और मुकम्मल हो जाने के बाद फेस मास्क बैंड का साइज़ कितना है, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम ज्वेलरी हुक और जितने हमें मोती चाहिए हम वो सुई की मदद से पिरो लेंगे। अब हम यहाँ पर स्लिप नॉट बनाएंगे। 6 चेन्स, 1 2 3 4 5 6। 6 चेन्स के बाद डबल ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। पहली चेन से गुजार के 2 फंदे गिराएंगे इस तरह से। अब हम एक साइड पर 5 सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम ये मोती लगाएंगे। इस तरह से दोबारा से इसी के अंदर 5 सिंगल क्रोशिया, अब हम इस तरफ फिर से 5 सिंगल क्रोशिया, पांच सिंगल क्रोशिया के बाद एक मोती, फिर से 5 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 और ये 5 के बाद स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद करेंगे। यहाँ पर फिर से 5 चेन्स, डबल ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे पहली चेन से गुजार के। 2 फंदे गिराएंगे और फिर से 5 सिंगल क्रोशिया, पांच सिंगल क्रोशिया के बाद एक मोती और फिर से 5 सिंगल क्रोशिया। अब हम इस तरफ आ जाएंगे और यहाँ पर फिर से 5 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 5। अब ये मोती लगाएंगे इस तरह से। फिर से 5 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 5 और स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद करेंगे। एक 2 3 4 5 चेन्स। इस तरह हम ये लाइन मुकम्मल करेंगे। ये सर्कल हमने मुकम्मल कर लिए। अब हम यहाँ पर लास्ट में इस हुक को लगाएंगे इस तरह से।
और स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम यहाँ पर बंद कर देंगे। और डोर को हम काट लेंगे। हमने इसके एक तरफ हुक लगाई है और एक तरफ हमने सादा रखा है इसे। आप चाहें तो इस हुक की जगह पर आप चेन बना सकती हैं और बटन भी लगा सकती हैं। अब हम इसका दूसरा हिस्सा मुकम्मल करते हैं। स्लिप नॉट बनाया, 6 चेन्स, डबल ट्रिपल क्रोशिया, पहली चेन से गुजारा और 2-2 फंदे गिराए। इस तरह से ये दायरा मुकम्मल हो गया। यहाँ पर 10 सिंगल क्रोशिया, 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये 10। अब हम इस तरफ फिर से 10 डबल सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये 10। स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद करेंगे। इस तरह से यहाँ पर फिर से 2 3 4 5 चेन्स और डबल ट्रिपल क्रोशिया लेंगे पहली चेन से गुजार के। 2-2 फंदे गिराएंगे और ये दायरा मुकम्मल करेंगे। फिर से यहाँ पर 10 सिंगल क्रोशिया, 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये 10। अब हम इस तरफ आ जाएंगे। यहाँ पर हम फिर से 10 सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। स्लिप स्टिच की मदद से इसे बंद करेंगे। और 5 चेन्स और इसकी भी लंबाई हम पहले डिजाइन के मुताबिक उतनी ही बनाएंगे। उसमें हमने 7 दायरे बनाए और इसमें भी हम 7 दायरे बनाएंगे। ये भी हमने मुकम्मल कर लिया और इसमें हमारे पास 7 दायरे हैं और लास्ट में हमने यहाँ पर ज्वेलरी हुक लगाई है।
फेस मास्क पेंट बनकर मुकम्मल हो गया। ये देखिए, उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। बहुत जल्द अपनी नई वीडियो के साथ फिर आऊँगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।